अगला उपाय है अजवाइन। बेबी को नहलाने के लिए जब आप पानी गर्म करती हैं, उस पानी में 2 चम्मच अजवाइन डालकर पानी को उबाल लें। अब इस अजवाइन वाले पानी को किसी साफ कपड़े से छान लें और अजवाइन को अलग कर दें और फिर इस पानी में ठंडा पानी मिलाकर पानी को हल्का गुनगुना रखें और बेबी को इस पानी से नहला दें। इससे भी बेबी के सर्दी में काफी इफेक्ट पड़ता है। पर्सनली ये रेमेडी मेरी सबसे फेवरेट है क्योंकि ये मेरे बच्चे पे काफी इफेक्टिवली वर्क करती है। तो आप भी अपने बच्चे पे ये रेमेडीज जरूर ट्राई करके देखें। आई होप कि ये आपके बच्चे के लिए भी काफी इफेक्टिव होगा। अजवाइन वाले पानी से बेबी को नहलाते वक्त इस चीज का ध्यान रखें कि ये पानी बेबी के नाक, मुंह और आंख में जाने से बचाएं।